गुड इवनिंग स्टूडेंट्स एंड वेलकम बैक टू द सब्जेक्ट ऑफ इंडस्ट्रियल लॉज. वी हैव ऑलरेडी डन प्रायर टू आवर मिड टर्म फर्स्ट एंड सेकेंड यूनिट. नाउ वी शैल कंटिन्यू विद आवर थर्ड यूनिट विच परटेन्स टू टू एक्ट्स. नंबर वन इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट एक्ट एंड सेकेंडली ट्रेड यूनियन एक्ट. सो फर्स्ट वी विल टेक अप दिस इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट एक्ट 1947. So let us discuss about it. So as the name suggests, industrial and dispute, these two words coined together, it means it pertains to certain disputes within the industry. That's why this act has been called as Industrial Dispute Act 1947. And foremost thing, the year is 1947, so you can very well imagine it was the same year in which our country got independence from the stranglehold of the Britishers. So it becomes, has to be an important year, right? Ultimately, in industrial dispute, we are talking of the dispute between the workers and the employers. The employers and the employers. This is the basic that you have to understand. There are certain variations to it. We will discuss upon it. But basically, we are talking of, now you have to understand one thing also. Now workers at an individual level, they are called as employer or workers, and collectively they are represented by their trade unions. This is the basic you have to understand. Jitne bhi individual workers hote hain, employees hote hain, they are individually part of a trade union. Har organization mein, har industries mein trade unions hoti hain. Aur wo collectively ek strength ban jati hai. So if any injustice is done, if something wrong is done, labor laws are not followed, then wo ek collective awaaz एम्प्लॉयर के खिलाफ अपनी आवाज उठा सकते हैं. दैट्स वाई ट्रेड यूनियंस वर फॉर्म. जो नेक्स्ट हम लोग ट्रेड यूनियन एक्ट करेंगे. वाई ट्रेड यूनियंस वर फॉर्म? इन ऑर्डर टू हैव अ कलेक्टिव स्ट्रेंथ ऑफ देयर वॉइस. एक आदमी आवाज लगाएगा, कोई नहीं सुनेगा, बट कलेक्टिवली लोग किसी चीज या इश्यू को उठाएंगे तो नेचुरली लोग उस पर ध्यान देंगे. वी ऑल नो. सो ट्रेड यूनियंस वर फॉर्म फॉर द वेरी ऑब्जेक्टिव, सो दैट द वर्कर्स हैव अ इफेक्टिव वॉइस to be raised before the appropriate forum or before the employer or before the government. So industrial dispute basically is talking about the workers. However, there are three variations to it which we will see in the next slide. Let us go through it. Now if you go through it, promotion of measures of securing and preserving industrial harmony. देखिए, अगर एम्प्लॉयर और एम्प्लॉय के बीच में झगड़े रहेंगे या एम्प्लॉयर एम्प्लॉय के बीच में या वर्कमैन वर्कमैन के बीच में, सो इट विल बी नॉट ऑफ एनी बेनिफिट टू आइदर ऑफ द पार्टीज. किसी भी पार्टी के लिए वो बेनिफिट नहीं है. सो इंडस्ट्रियल हार्मनी विद इन द इंडस्ट्री हैज टू बी मेंटेन, एंड अनलेस देर इज इंडस्ट्रियल हार्मनी देर कैन नॉट बी एनी इकोनॉमिक प्रोग्रेस फॉर द कंट्री. अगर स्ट्राइक, लॉकआउट, तोड़फोड़ इस तरह की चीजें होती हैं, ठीक है, सो नाइदर द ऑर्गेनाइजेशन इज गोइंग टू बी ऑफ एनी बेनिफिट, नाइदर द वर्कर्स आर गोइंग टू गेट एनी बेनिफिट, एंड ऑफ कोर्स द कंट्री इज गोइंग टू सफर बिकॉज द इकोनॉमी इज गोइंग टू सफर. सो द आइडिया ऑफ द वेरी आइडिया ऑफ इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट एक्ट वॉज दैट हार्मोनियस रिलेशन इज मेंटेन्ड बिटवीन द वर्कर्स एंड देयर यूनियन एंड द एम्प्लॉयर्स, राइट? सो एम्प्लॉयर्स दे ऑल्सो हैव देयर यूनियंस. Like you might have heard about FICCI, that is Federation of Indian Chamber of Commerce and Industry, CII, Confederation of Indian Industries. So these are association of employers of various industries and companies put together. Similarly, the workers also have their unions and they are called as trade union. So ultimately, झगड़ा चाहे individual workers or management के बीच में हो, यानी कि employer के बीच में हो, या unions के बीच में और एसोसिएशन ऑफ एम्प्लॉयर्स के बीच में हो, इन सबको सेटल हार्मोनियसली करना बेहद जरूरी है फॉर द बेनिफिट ऑफ एवरीबॉडी. नाउ सेटलमेंट ऑफ डिस्प्यूट बिटवीन एम्प्लॉयर एंड द वर्कमैन, एक तरफ एम्प्लॉयर है, दूसरी तरफ जो काम करने वाले हैं वो है, आप वर्कमैन बोल लीजिए, एम्प्लॉय बोल लीजिए. सिमिलरली एम्प्लॉयर एम्प्लॉयर के बीच में भी झगड़े होते हैं, सो दैट इज ऑल्सो द ऑब्जेक्टिव ऑफ इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट एक्ट. और वर्कमैन के बीच में भी झगड़े हो सकते हैं, बट सबसे ज्यादा ये जो पहला है एम्प्लॉयर एंड वर्कमैन, दिस इज द प्री डोमिनेंट और कॉज ऑफ डिस्प्यूट.
बिकॉज ऑफ विच दिस एक्ट वॉज मेड. झगड़े किसी के भी बीच में हो सकते हैं, बट प्राइमरली इट इज बिटवीन एम्प्लॉयर एंड वर्कमैन, एंड ऑफकोर्स बिटवीन इट कैन बी बिटवीन टू कंपनीज ऑल्सो, टू ऑर्गेनाइजेशन ऑल्सो, दैट्स वाई एम्प्लॉयर एंड एम्प्लॉयर. सिमिलरली अलग अलग यूनियंस के बीच में झगड़े हो सकते हैं, दो इंडिविजुअल वर्कमैन के बीच में झगड़े हो सकते हैं, ठीक है. सो द आइडिया इज दैट किसी भी झगड़े को अच्छा नहीं माना जाता. इन ऑर्डर टू मेंटेन इंडस्ट्रियल हार्मनी वी हैव टू हैव सेटलमेंट. अगर डिस्प्यूट है तो देर शुड बी सम मैकेनिज्म टू, पहली बार डिस्प्यूट नहीं होना चाहिए, अगर होता है तो उसको सेटल करने का, उसको कंट्रोल करने का मैकेनिज्म भी होना चाहिए, विच इज द वेरियस बेसिक ऑब्जेक्टिव ऑफ इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट एक्ट. आई थिंक यू हैव अंडरस्टूड द बेसिक आइडिया ऑफ फॉर्मेशन ऑफ दिस इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट एक्ट 1947. राइट्स ऑफ द रजिस्टर्ड ट्रेड यूनियंस, जितने भी रजिस्टर्ड ट्रेड यूनियंस होते हैं वर्कर्स के, उनके राइट होते हैं, ये भी एक ऑब्जेक्टिव है, उनकी देखभाल करना, उनको प्रिजर्व करना. देन प्रिवेंशन ऑफ इलीगल स्ट्राइक और लॉकआउट. सो व्हाट इज अ स्ट्राइक, यू ऑलरेडी नो, वर्कर्स गो ऑन, स्टॉपेज ऑफ वर्क इज देयर, तोड़फोड़ भी हो सकती है, इट कैन टेक एनी बैड राइटिंग ऑल्सो, इट कैन टेक एनी बैड शेप ऑल्सो. वी विल डिस्कस सर्टेन इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट रिलेटिंग टू स्ट्राइक ऑल्सो एज केस स्टडीज. देन लॉकआउट, व्हाट इज लॉकआउट, लॉकआउट एज स्ट्राइक इज लाइक अ वेपन इन द हैंड ऑफ द वर्कर्स एंड देयर यूनियंस, कि भाई हम काम बंद कर देंगे, हमारी मांगे पूरी करो, दैट काइंड ऑफ थिंग. सो लॉकआउट इज ऑल्सो अ काइंड ऑफ वेपन इन द हैंड ऑफ द एम्प्लॉयर्स. लॉकआउट यानी कि हमने अपनी ऑर्गेनाइजेशन में ताला लगा दिया, ठीक है, हम तुम्हारी बात नहीं मान रहे, तुम हमारी बात नहीं मान रहे हो, जाओ, हमने किसी को काम नहीं देना. सो लॉकआउट इज अ सिमिलर काइंड ऑफ वेपन इन द हैंड ऑफ द एम्प्लॉयर्स, जो ओनर्स हैं उनके हाथ में ये एक तरह का हथियार है. जैसे स्ट्राइक एक हथियार वर्कर्स का है, लॉकआउट एक तरह का हथियार है इंडस्ट्री के लोगों के हाथ में, एम्प्लॉयर्स के हाथ में, मैनेजमेंट के हाथ में, ठीक है. प्रमोशन ऑफ कलेक्टिव बार्गेनिंग. नाउ कलेक्टिव बार्गेनिंग इज अ वेरी इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट, इसको हम डिटेल में भी करेंगे. इस स्लाइड के अलावा मैं कुछ एक्स्ट्रा स्लाइड भी काफी कराऊंगा आप लोगों को. सो प्रमोशन ऑफ कलेक्टिव बार्गेनिंग इज अ बार्गेनिंग बिटवीन द वर्कर्स एंड देयर यूनियन ऑन वन साइड एंड द मैनेजमेंट और द एम्प्लॉयर ऑन द अदर साइड. सो दे सिट टूगेदर कलेक्टिवली रिप्रेजेंटेड बाय देयर रेस्पेक्टिव यूनियन लीडर्स, बाय द वर्कर्स, एंड ऑन द अदर साइड, ऑन द मैनेजमेंट साइड, देयर रिप्रेजेंटेटिव ऑल्सो सिट टूगेदर. सो इफ देर इज एनी डिस्प्यूट बिटवीन द वर्कर्स एंड देयर यूनियन एंड द मैनेजमेंट, सो दे कलेक्टिवली बार्गेन टूगेदर कि भाई आप हमारी ये बात मानो, हम आपकी ये बात मानते हैं. दैट काइंड ऑफ सिचुएशन, एक नेगोशिएशन होता है. कलेक्टिव बार्गेनिंग मीन्स नेगोशिएशन बिटवीन बोथ द पार्टीज. सो दिस टेक्स प्लेस इन ऑर्डर टू मेंटेन हार्मोनियस रिलेशंस बिटवीन द वर्कर्स एंड द यूनियन ऑन वन साइड एंड द मैनेजमेंट और द एम्प्लॉयर्स ऑन द अदर साइड. नाउ दिस काइंड ऑफ डिस्प्यूट, एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज बताना चाहता हूं बच्चों, कि डिस्प्यूट हर लेवल पे होता है. देखिए, एक लोकल लेवल पे हो सकता है, एक कंपनी के अंदर उसके मैनेजमेंट और उसके वर्कर के बीच में झगड़ा हो सकता है, ठीक है. एक अक्रॉस द इंडस्ट्री कोई कॉमन डिमांड है कि भाई बोनस नहीं मिला. फॉर एग्जाम्पल आप लगा लीजिए, जैसे फॉर कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री, अब कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री में किसी पर्टिकुलर नॉर्म्स को लेके देयर इज अ वाइड रेंज डिस्प्यूट बिटवीन द वर्कर्स एंड द मैनेजमेंट. अब कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री छोटी इंडस्ट्री नहीं, हजारों कंपनीज होंगी, लाखों कंपनीज होंगी ऑल ओवर इंडिया. तो अगर एक कॉमन चीज जो इफेक्ट कर रही है वर्कर्स को और वो डिमांड ऑल इंडिया लेवल पे उठती है, तो इट बिकम्स अ बिग इश्यू. सो उस तरह का भी झगड़ा हो सकता है. इट कैन बी, कहने का मतलब है कि बहुत छोटी सी बात पे एक लोकलाइज विद इन द ऑर्गेनाइजेशन हो सकता है, एक विद इन द स्टेट हो सकता है, और एट द नेशनल लेवल भी हो सकता है. डिस्प्यूट बिटवीन द वर्कर्स एंड देयर यूनियन ऑन वन साइड एंड द मैनेजमेंट ऑफ द एम्प्लॉयर्स और देयर यूनियन ऑन द अदर साइड. सो ये बिल्कुल क्लियर कर लीजिए कि झगड़ा एक बहुत लोकल लेवल पे भी हो सकता है और उससे बड़े लेवल पे भी हो सकता है. सो दिस इज द ऑब्जेक्टिव टू मेंटेन हार्मोनियस रिलेशंस बिटवीन दीज काइंड ऑफ वर्किंग रिलेशंस बिटवीन एम्प्लॉयर वर्कर, वर्कर एंड वर्कर एंड एम्प्लॉयर एंड एम्प्लॉयर, कि उनके बीच में हार्मोनियस रिलेशन रहेगा तभी सब कुछ अच्छा होगा. देन ओनली द कंट्री इज गोइंग टू इकोनॉमिकली प्रोग्रेस. सो इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट एज वी ऑलरेडी नो दैट इज डिफरेंसेज बिटवीन एम्प्लॉयर्स एंड एम्प्लॉयज, एम्प्लॉयज एंड वर्कमैन, वर्कमैन एंड वर्कमैन. सो डिस्प्यूट में भी कनेक्टेड विथ एम्प्लॉयमेंट, नॉन एम्प्लॉयमेंट. एम्प्लॉयमेंट का मतलब है ड्यूरिंग द टाइम ऑफ एम्प्लॉयमेंट, और मान लीजिए नॉन एम्प्लॉयमेंट का मतलब है कि जब उनको नौकरी से बाहर ले रख दिया है, उस दौरान भी किसी भी तरह का डिस्प्यूट हो सकता है.
टर्म्स ऑफ एम्प्लॉयमेंट, यानी कि जो एम्प्लॉयमेंट की टर्म्स एंड कंडीशंस होती है अलग अलग इंडस्ट्रीज के अलग अलग नॉर्म्स हैं इससे रिलेटेड, ठीक है, कि उनको दोनों पार्टीज दैट इज द वर्कर्स एंड द एम्प्लॉयर्स उनको कलेक्टिवली फुलफिल कर रहे हैं या नहीं। कंडीशंस ऑफ लेबर, जो फैसिलिटीज एज पर लेबर लॉज, जैसे फैक्ट्रीज एक्ट है फॉर एग्जाम्पल, फैक्ट्रीज एक्ट में बहुत सारी फैसिलिटीज वर्कर्स को दी जाती है, वो बिल्कुल अच्छी तरह से प्रोवाइड करी जा रही है या नहीं, ये भी एक मुद्दा हो सकता है। सो कंडीशन ऑफ लेबर मीन्स द वर्किंग कंडीशन ऑफ द लेबर एंड द बेनिफिट्स फॉर देयर सोशल वेलफेयर, वेदर इट इज बीइंग इफेक्टिवली गिवन टू देम और नॉट। सो इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट के ये अहम मुद्दे हैं। द डिमांड हैज टू बी मेड बाय द वर्कमैन। ऑब्वियसली अगर आप सफर कर रहे हैं आप ही डिमांड को रेज करेंगे, अपनी बेहतरी के लिए आप ही डिमांड रेज करेंगे। सो वर्कर्स अगर किसी भी तरह से बैकफुट पे रहते हैं कि उनके साथ अच्छा ट्रीटमेंट नहीं हो रहा या एज पर द लेबर लॉज उनको जो ट्रीटमेंट मिलना चाहिए वो नहीं मिल रहा, तो नेचुरली दे कैन रेज देयर वॉइसेज, दे कैन डिस्प्यूट इट एंड दे कैन रेज देयर वॉइस इन द एप्रोप्रिएट फोरम। सो बाय एप्रोप्रिएट फोरम में आई मीन लेबर कोर्ट्स, ट्राइब्यूनल्स, बहुत तरह के मैकेनिज्म है जिससे कि हम झगड़े का निपटारा कर सकते हैं, तो उन फोरम्स में अपने झगड़े को ले जाके उसको एमिकेबली सेटल करवाने की बात बोली गई है। सो दिस वॉज ऑल टू थ्री टॉपिक्स आई हैव कलेक्ट कंसोलिडेटेड टुगेदर। आई होप यू हैव गॉट द आइडिया ऑफ व्हाट वी आर टॉकिंग अबाउट। सो वी विल कंटिन्यू इन द नेक्स्ट लेक्चर।